नमस्कार। नमस्ते का भी आपको मीनिंग पता ही होगा, आपने मूवीज़ ऑलरेडी देखी होगी, तो उसमें अपने हम आपको झुककर प्रणाम करते हैं। और मैं पूरा डिटेल में कभी बताऊंगी आपको, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स को मैंने बताया भी होगा। एनीवेज, और आपका दिन शुभ रहे, सबसे बड़ी बात तो ये, ठीक है। क्योंकि आजकल का टाइम है, डेली डेली नेचुरल कैलामिटीज़ बढ़ती जा रही हैं और हम थोड़ी सी बात में डिप्रेशन में आ जाते हैं। और थोड़ी सी बातें एक्चुअली स्ट्रेस लाइफ भी हो गई, कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है पहले से, ठीक है। पहले की लाइफ इजी गोइंग रहती थी, बागीचे में लड़कियां चोटी बना के झूला झूलती रहती थी इजीली। अब मतलब लड़कियों के लिए भी वाली लाइफ नहीं है, ठीक है। उनके लिए भी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। ऐसा नहीं है कि ठीक है, चाहे आप हाउस वाइफ हो, चाहे आप वर्किंग हो, चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप कॉलेज हो, मतलब आप नॉर्मल एक वर्किंग वूमेन है, सबके लिए बहुत बड़ा कंपटीशन हो गया, सब सारी चीज़ों में, ठीक है। और कंपटीशन इस वजह से भी हो गया है कि कहीं ना कहीं हमको, जैसे जिस तरह के जो एड्स आते हैं टीवी पे, मैं बच्चों से डिस्कस भी करती हूँ कि अच्छा दिखना है, क्यों दिखना है ये मुझे समझ नहीं आता। ठीक है, अच्छा दिखना अच्छी बात है, आपको अच्छा लगे तो, बट आप जैसे हैं वैसे भी मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई ऐसी शर्म की बात है, ठीक है। तो आप जैसे एटलीस्ट सबसे बड़ी बात कहते हैं कॉन्फिडेंस, आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है। बट वो ओवर कॉन्फिडेंट में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए, वहाँ पे फिर जाके प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि वो ईगो में कन्वर्ट होता है। और ईगो आपको भी पता है, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं और हमारे अंदर हमारा, मैं स्टूडेंट्स को बताया था कि एक पाँव हमेशा नीचे होना चाहिए, हम ज़मीन से जुड़े हुए रहने चाहिए, तब एक सक्सेसफुल, जैसे रतन टाटा जी जो हैं उनकी यही पहचान है। और यही रीज़न है कि उनको अभी भारत रत्न अवार्ड दिए जाए। आई थिंक भारत रत्न था, मुझे एकदम श्योर नहीं, आप प्लीज चेक कर लीजिएगा, है ना। तो वो देने के बारे में अभी सोचा जा रहा था, ठीक है। यही रीज़न था, बट उन्होंने खुद मना कर दिया, क्योंकि वो इतने ज़्यादा डाउन टू अर्थ है कि उन्होंने कहा नहीं, मैं भारतीय हूँ, यही मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। और एक्चुअली सीरियसली हम सबके लिए यही होना चाहिए कि हम भारतीय हैं, यही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। आपको शायद यहाँ पे कुछ ड्राइंग दिख रही होगी, तपोवन अभी जो नेचर में जो अभी लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है, आपको ऑलरेडी पता है, जो उत्तराखंड में हुआ, ठीक है। वो बहुत ही मतलब लिटरली मतलब काफ़ी ज़्यादा दयनीय था, काफ़ी मतलब सैड न्यूज़ थी। और उसका रीज़न मैं, जैसे मैं पहले भी बच्चों के बोलती रहती हूँ, चाहे वो केदारनाथ में पहले नेचुरल कैलामिटी आई हो, या बाकी जैसे बाढ़ आना, भूकंप आना, वो इतना ज़्यादा बढ़ गया, क्यों बढ़ गया है, या पैंडेमिक आना, कहीं ना कहीं हम खुद इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, हम खुद इंसान। मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप खुद हैं, मैं अकेले, मतलब क्योंकि हम लोगों ने मतलब प्रकृति, हमने नेचर के साथ ऐसा बर्ताव किया, तो ऑब्वियसली है कि मैंने आपको पहले बताया कि यूनिवर्सल लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जैसा हम करेंगे तो हमें वैसा ही मिलेगा, है ना। वहाँ पे जो, जैसे आपको ये पेड़ भले ही नॉर्मल सा है, ठीक है, बहुत ही सिंपल था, मेरे पास कलरफुल चौक तो थी, तो मैंने यूँ ही जस्ट बना दिया, उनके पीछे कुछ होना चाहिए। तो आई डोंट नो कि आपको कैसा लग रहा है, बट मेरे उससे तो, मुझे तो नेचर बहुत ज़्यादा पसंद है, तो पेड़ यहाँ ऐसे बना हुआ बहुत ज़्यादा, मतलब मैं बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई हूँ। और आपको भी पता है कि अगर आप नेचर से जुड़े हुए होते हैं, आसपास जैसे आपके हरी घास आपको दिख जाए, तो आपका अचानक से जो एक मेंटल कंसर्न, माइंड चेंज हो जाता है, कितने भी आप डिस्टर्ब हो, आप नोटिस, आप खुद ऑब्जर्व करना प्लीज, सेल्फ एनालाइज योरसेल्फ, ठीक है। तो आप एकदम चेंज हो जाता है। एनीवेज, आज मैं बात करूँगी जो उत्तराखंड में हुआ है उसकी। मैंने कल ही एक आर्टिकल पढ़ा उसके बारे में कि एक्चुअली 8 साल पहले साइंटिस्ट ने ऑलरेडी वार्न किया था कि ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है। लेकिन जो बिजनेस पर्सन है या गवर्नमेंट हो, तो वैसे भी लोगों की ज़िंदगी से अगर लेना देना होता, तो वो पहाड़ी एरिया में पहली बात है कि आपको कंस्ट्रक्शन करवाना ही नहीं चाहिए। जब मैं मनाली घूमने गई तो मैं यही देख रही थी कि वहाँ पे पहाड़ों पे 5 स्टार होटल्स और ये सब बन रहा है, ठीक है। जो कि मैं यही कह रही थी आपको कि जो वहाँ पे हुआ, ऋषि गंगा नदी, वहाँ से सारा उसका मैंने जो पढ़ा उसमें यही था कि जो लोकल लोग थे, ऑब्वियसली लोकल लोग साइंस से कहीं ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि वो ज़मीन से जुड़े हुए, और वो कई वर्षों से, सदियों से वहीं पे रह रहे हैं। उनकी जो चाहे वो उनके एंसेस्टर हो पुराने, सब वहीं रहते आए, तो वो सालों से देख रहे क्या होते रहे। तो उन्होंने एक्चुअली बताया कि काफ़ी साल पहले वहाँ पे साइंटिस्ट आए थे, समथिंग रेडियो टावर वहाँ पे लगाने आए थे वो, क्योंकि आपको पता है K2 पर्वत के बाद इंडिया में वहाँ वो सबसे ऊंचा माउंटेन है तपोवन में, वो लगाने आया था। हुआ क्या कि वहाँ पे ना जैसे बर्फ का तूफान आ गया और साइंटिस्ट कहीं हो गए, और वो जो रेडियो पर्टिकुलर डिवाइस था वो वहीं पे रह गया। तो जो उसके बाद जो बाढ़ आई, तो लोगों ने मतलब नोट किया, लोकल लोगों ने, कि जो उससे स्मेल आ रही थी वो बहुत ज़्यादा मतलब काइंड ऑफ रेडियो एक्टिव, उसमें रेडिएशंस थे, तो काफ़ी ज़्यादा अजीब सी थी। तो लोगों को उससे पता चल गया। यूजुअली जो बाढ़ आती है यहाँ पे वो पानी मीठा होता है, अच्छा होता है, ठीक है, और वो इरिटेट नहीं करता। लेकिन जो अभी वाली जो लेटेस्ट जो बाढ़ आई है, ठीक है, अभी तपोवन में
ठीक है। और जो पूरा मतलब इस तरह का लैंडस्लाइड और पूरा पानी कैसे बांध टूट गया, तो वो उसमें कहीं ना कहीं उनका ये मानना है कि जो रेडियो वेव्स है उसका काफ़ी बड़ा रोल है। जो वो डिवाइस था कहीं ना कहीं उसकी वजह से क्या हुआ आपको भी पता है, रेडिएशन की वजह से टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ गया। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो ग्लेशियर है वो पिघल गया और उसकी वजह से ये प्राकृतिक आपदा हुई। तो एनी हाउ लेसन यही है कि हम, मुझे समझ नहीं आता कि आपको प्रकृति को इतना डिस्टर्ब क्यों करना है। ठीक है, जो चीज़ें जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम साइंस में पढ़ते हैं, मतलब आप डेवलपमेंट कीजिए, डेवलपमेंट ज़रूरी है, परिवर्तन संसार का नियम है, पर एटलीस्ट वो डेवलपमेंट ऐसा करें कि हम किसी का नुकसान ना करें। बट इस मतलब अंधी दौड़ आपने सुना होगा, बेसिकली रेस है, हम चलते जा रहे हैं चलते जा रहे हैं चलते जा रहे हैं, ठीक है, कहाँ रुकना है, क्यों, क्या, पिड़ो, किसी को नहीं पता है। ठीक है, बस हमें 2 वक्त की रोटी कमाने के चक्कर में, मैंने कहीं पढ़ा था कि हम अपने घर वालों से, जिन घर वालों के लिए हम पैसे कमाते हैं, उन घर वालों से हमारा मुश्किल से मुखातिब होना ही, हम 2-4 पल उनसे बात भी नहीं कर पाते हैं ढंग से बैठ के। सो दिस इज व्हाट अबाउट द नाउअडेज जो रेस वाली लाइफ चल रही है उसकी वही बात है। तो इंसान डेवलपमेंट करे बट एटलीस्ट सस्टेनेबल करे, ये ध्यान रखे कि क्योंकि कहीं ना कहीं जो आने वाली जनरेशन है वो फिर हम ही लोगों को ब्लेम करेगी कि यार हमने तो वो चीज़ें देखी नहीं, जैसे भाई डायनासोर तो खैर बहुत पहले ही चले गए। मुझे जो लगता है कि आने वाले टाइम में टाइगर या लायन ये सब नहीं रहने वाले हैं। होपफुली दुआ तो यही है कि बच जाए, बट लेट्स सी। एनीवेज मैं बस आपको यही बताने आई थी कि प्लीज़ सेव आवर नेचर, सेव आवर एनवायरनमेंट। कम से कम उनके लिए ना सही तो अगर आप सेल्फिश हैं तो अपने लिए ही सोच के अपने पर्यावरण को बचाएं और अपना ध्यान रखें और खुश रहें, मुस्कुराइए। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।